हिमालयन मोनाल पक्षियों के शरीर के रोचक तथ्य। इनकी शानदार रंगों वाली पंखों में विविधता होती है जो उन्हें विशेष बनाती है। मोनाल का शरीर भारी होता है और उनकी लंबाई लगभग 2 फुट होती है। इनके पंखों की चमक और आकर्षण देखने लायक होता है जो उन्हें वन्य जीवन में विशेष बनाता है। उनके मुख्य खाने का स्रोत बीज, फल, बीज और छोटे कीट होते हैं।